हो। ये भी हमने पुणे में सोसाइटी में आ गए, एक सोसाइटी में। ये तो सोसाइटी बहुत ही बढ़िया है और कस्टमर ने भी अच्छा सा गैलरी को सजा के रखा है। तो हमारे भी अच्छा है कि वीडियो में भी अच्छा वीडियो आ जाए, तो कस्टमर को देखने के लिए या टेक्नीशियन को देखने के लिए आसान अच्छा होगा। ये है उनका गैलरी से सीन दिख रहा है। ये है सन सिटी रोड, जो सिंहगढ़ रोड बोलते हैं हमने, महाराष्ट्र में पुणे में है। यहाँ पे सोसाइटी है, तो ये सोसाइटी में हमने अभी काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से पूरा वर्कशॉप चलता है। तो टेक्नीशियन के लिए ज़्यादा ही हमने इजी करके रखा है। ये होने के बाद यहाँ पे आपका ब्रेक एंड आर्म रहता है, ब्रेक एंड आर्म का लॉक रहता है। पहला आप नीचे से हाथ डाल के इसको इस तरीके से लॉक को निकालना है। उसके बाद इसका जो लॉक है, इसको इस तरीके से ट्विस्ट करके इसको लॉक से हटाना है, नहीं तो हमारा ड्राई असेंबली जो ब्रेक एंड आर्म है वो टूटेगा। उसके बाद यहाँ पे जो ये लॉक है, इसको भी इस तरीके से हमने लॉक को हटाएंगे और अभी जाके प्लेट को ऊपर उठाएंगे। ये भी हमारा बेरिंग के साथ निकल गया है। तो पाइप को इस तरीके से ऐसा ट्विस्ट किया तो भी चलेगा, क्योंकि ये पाइप है थोड़ा सा हेवी ड्यूटी रहता है, कुछ होता नहीं है उसको। तो उसके बाद हम आपको अभी निकालने वाले हैं ब्रेक एंड आर्म निकालना है। ये इसको ब्रेक आर्म बोलते हैं। ये ड्रेन मोटर को जो डंप वाला है उसको खींचने में भी मदद करता है, और उसी तरीके से आपको इसका जो गियर बॉक्स है उसको निकालने में भी आसान हो जाता है, ब्रेक लगता है। अभी इसको हमने नट को भी निकालना है 10 नंबर का टी से।